झारखंड में लॉकडाउन का पहला दिन है और आम लोगों को जागरूक करने के लिए और कोरोना वायरस की गाइडलाइंस को लोगों में जागरूक करने के लिए रांची के सीनियर एसपी और रांची के उपायुक्त ने फ्लैग मार्च किया और खुद सड़कों पर उतरे और लोगों को बता रहे हैं कि किस तरह से कोरोना महामारी से हम तमाम लोगों को बचना है। सबका साधन नहीं बचेगा क्या? सबका साधन नहीं बचेगा। नहीं बाइक लेंगे अभी। चलिए ना तो भी चल रही है।
मार्च निकाला गया, तब क्या? जैसे कि आप सबको ज्ञात है कि आज से आगामी 7 दिन के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह मनाया जाने वाला है, जिसके तहत कुछ नॉर्म्स दिए गए, कुछ गाइडलाइंस हैं, जिस गाइडलाइंस को लेकर आम जनता के बीच जागरूकता हो सके, कंसर्न हो सके, एक अवेयरनेस हो सके कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो उन्हीं के संदर्भ में एक रोड शो आयोजित किया गया था। पर्पस ये था कि लोगों को बताना कि बिना किसी कारण के बेवजह घर से बाहर नहीं निकले, क्योंकि आप सबको ज्ञात है कि बहुत विभीषिका का दौर चल रहा है, कोरोना महामारी प्रचंड रूप धारण किए हुए हैं। तो इसमें एक ही उपाय है कि अनावश्यक घर से बाहर नहीं निकले और जो गाइडलाइंस के नॉर्म का पालन करें। साथ ही जो लोग बेवजह या कारण से घर से बाहर निकल पाए जाते हैं या हैबिचुअल अपने टाइप के होते हैं, उसको मैसेज देना कि यदि आप लोग गाइडलाइंस को वॉलेट करते हैं